नमस्कार, मैं हूं बाबा इलेक्ट्रिकल में आपका स्वागत है। आज हम आपको 3 फेस मोटर 2 पोल का कनेक्शन का बारे में आपको बताते हैं, ड्राइंग का माध्यम से आपको बताते हैं। जैसे 2 पोल में 6 सेट होता है, 1 2 3 4 5 6 सेट होता है। ये हो गया आपका ये सी बी, ये हो गया 1 2 3 4 5 6 सेट बनता है 2 पोल कनेक्शन में। 2 पोल कनेक्शन में 6 सेट होता है। तो पहला सेट आप निकालो A1, ये हो गया। फिर यहाँ से ये आपको 1 2 3 4 एंडिंग टू एंडिंग, ये हो गया स्टार्टिंग A2। फिर इसका बाद जहाँ से शुरू किया वहाँ पे फिर एक सेट छोड़ के दूसरा सेट बी पेस पकड़ो, ये हो गया B1। फिर इसका एंडिंग टू बी पेस कहाँ पे, यहाँ चौथा कॉइल आता है बी पेस, ये हो गया आपका B2। फिर इसका बाद जैसे एक छोड़ा B पकड़ा, फिर एक छोड़ा फिर C पकड़ो, C1, ये C1 है। फिर इसका एंडिंग टू इसका एंडिंग, ये हो गया C2। ये आपका हो गया 2 पोल कनेक्शन, मतलब 2800 आरपीएम बनेगा इसका 2800। ये 2800 आरपीएम का बनता है। तो उसके बाद आप जैसे अभी स्टार करना है तो आपको A1 प्लस B1 प्लस C1, ये तीनों को मिलाना पड़ेगा। उसके बाद आपको सप्लाई देना पड़ेगा A2 B2 C2 में RY भी देना है, बस RY B। ये हो गया स्टार कनेक्शन। अब डेल्टा कनेक्शन, तो फिर डेल्टा कनेक्शन के लिए आपको ये डेल्टा कनेक्शन है A1 प्लस C2 B1 प्लस A2 C1 प्लस B2, ये हो गया RY B। मतलब ये दो तार मिला के आपका 3 फेस सप्लाई बनेगा। तो आपको इसका बारे में स्टार डेल्टा कनेक्शन के बारे में दूसरा वीडियो में आपको बताएंगे। ये अभी ये कनेक्शन आप एक बार अच्छे से देख लीजिए। इसको स्क्रीनशॉट कर लेना, तो आपको बाद में उपयोग रहेगा ये। धन्यवाद।